Welcome back to my channel. Today I will make DIY hair conditioner for shiny and strong hairs. इस कंडीशनर को यूज़ करने से आपके बाल स्ट्रॉन्ग और शाइनी हो जाएंगे, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले मैंने डबल बॉयलर में हाफ कप पानी को बॉयल कर लिया है और उसको हल्का सा गर्म होने के बाद मैंने इसमें 1 टेबलस्पून जेलेटिन पाउडर मिलाया है। जेलेटिन पाउडर में प्रोटीन मौजूद है लाइक एग, तो इसलिए वो आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है और जब आपके बाल स्ट्रॉन्ग होंगे और उनको प्रोटीन मिलेगा तो वो गिरना भी बंद हो जाएंगे और इसके साथ साथ ये शाइन भी क्रिएट करता है बालों में। Swell until gelatin dissolves. Now I will add 2 tablespoons of coconut oil. It will moisturize your hair and give extra shine in your hair. Swirl with hand whisk. Remove bowl from heat. Now I will add half cup remaining water in this mixture. Blend with beater. और अगर आपके पास इलेक्ट्रिक मिक्सर नहीं है तो आप इसको हैंड विस्क से भी बीट कर सकते हैं। 2 से 3 आवर्स बाद ये थिक हो जाएगा और इसकी कंसिस्टेंसी बहुत थिक हो जाएगी, तो फिर आप इसको यूज़ कर सकेंगे। और अब आप इसको किसी भी बॉटल में डाल के सेव कर सकते हैं और आप इसको 3 to 4 मंथ्स तक इसको यूज़ कर सकते हैं। तो माई DIY हेयर कंडीशनर इज़ रेडी। तो थोड़ी देर के बाद 2 to 3 आवर्स के बाद आपका ये हेयर कंडीशनर थोड़ा थिक हो जाएगा और अपनी रियल कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। आप इस कंडीशनर को वीक में 1 या 2 बार यूज़ कर सकते हैं और बेटर रिजल्ट्स के लिए आप इसको वीक में 2 बार यूज़ करें एंड यू विल गेट शाइनी, सॉफ्ट एंड स्ट्रॉन्ग हेयर।